गुड इवनिंग गाइस। अभी दोपहर के 4 बजे हैं। ये दूसरा वीडियो शूट कर रहा हूँ आज के दिन ही। आज 6 अप्रैल है 2021 और 2021। सो आज दोपहर को मेरे एग्ज़ाम हुए हैं, उसके बाद मैं ये शूट कर रहा हूँ वीडियो शूट, यानी कि स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहा हूँ। सो बेसिकली ज़्यादा कुछ नहीं, ये वीडियो है। आपको बहुत बार प्रॉब्लम होती होगी आपके साउंड में डस्ट जाने के बाद या पानी में गिरने के बाद आपके साउंड से आवाज़ नहीं आती। सो आपने बहुत बार ये प्रॉब्लम फेस किया। सो एक अगर माइनर प्रॉब्लम है तो हम इसे घर बैठकर सॉल्व कर सकते हैं। हमें कोई सी सर्विस सेंटर में जाने की ज़रूरत नहीं या कुछ करने की ज़रूरत नहीं। सिंपली अपना ब्राउज़र ओपन कीजिए, कोई भी क्रोम हो आपका जो है, वहाँ पे हमें सिंपली टाइप करना है फिक्स माय स्पीकर। वहाँ पे आया है ऊपर, हम ओपन करते हैं इसे। ये फ्रंट दिख रही है आपको, fixmyspeakers.com वाली वेबसाइट, उसे सिंपली क्लिक कीजिए। क्लिक किया, ऐसा इंटरफेस आएगा। सिंपली वहाँ नीचे देखिए, क्लिक और टैप बटन अबाउ एक्टिवेट ब्राउजर ब्लोअर क्लिक और टैप द बटन अबाउट टू एक्टिवेट ब्लोअर। ये ब्लोअर चालू करें, मतलब ऐसा कुछ ब्लोअर नहीं ज़्यादा होता, सिर्फ एक साउंड प्रोवाइड करता है। देखिए, हम देखेंगे आवाज़ आ रही होगी आपको के साउंड से पानी निकल जाएगा। मस्ट ट्राई, इजी है। ओके, अगर ट्राई करके देखिए, पसंद आया तो शेयर कीजिए। ओके।